चार्जिंग केबल। तो दोस्तों ये अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है प्यारे दोस्तों, आप सब ठीक होंगे। आज का वीडियो करते हैं शुरू। आज हम जा रहे हैं मोबाइल मार्केट, तो कुछ दो चीज़ें परचेज़ करनी है, तो चलते हैं वहाँ मोबाइल मार्केट, फिर मिलते हैं आपसे। नहीं बिना आईफोन एंड्रॉयड टाइप। दोस्तों आपके भाई ने डाटा केबल परचेज कर ली। दोस्तों आपका भाई मोबाइल मार्केट में आया था, मोबाइल मार्केट, तो चीज़ें हमने परचेज कर ली। हम चलते हैं घर। तो दोस्तों आपके भाई ने आपके लिए माइक वगैरह भी खरीदा ताकि आपको अच्छी आवाज़ आ सके। तो दूसरा मोबाइल मार्केट से वायर मैंने ले ली थी, मोबाइल चार्जिंग केबल। अब चलते हैं घर की तरफ, मिलते हैं घर पे आपको, फिर क्या दिखाते हैं आपको चीज़ें जो कौन सी हमने परचेज की हैं आज। दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो देख लेते हैं आप लोग, ना लाइक करते हैं ना चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बस ऐसे वैसे ही वीडियो देख के आप चले जाते हैं। तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और मेरी हर वीडियो आने वाली वीडियो ताकि आप तक आ सके, और आप हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। दोस्तों मैं आपसे कौन सा कोई पैसे मांगा, मैं जब इतना प्यार से कहता हूँ यार मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो देखें, उनको लाइक करें। तो दोस्तों हम मोबाइल मार्केट से वापस आ गए थे। हमने कुछ दो चीज़ें परचेज की, जिनमें एक माइक था वायरलेस जो कि हमने परचेज किया था, और दूसरा हमने चार्जिंग केबल परचेज की थी जो कि रिमूवेबल है। आपको दिखाते हैं अनबॉक्स करके, जो कि मैग्नेटी है, देख सकते हैं आप। ये रही चार्जिंग केबल, आप देख सकते हैं आगे इसके मैग्नेट लगा हुआ है। तो ये रहे इसके 3 पॉइंट, जिनमें एक एंड्रॉयड है, एक टाइप सी और एक एप्पल के लिए। तो डेमो दिखाते हैं। ये देखें, ये मैग्नेटी, तो ये परचेज़ किया था हमने। और दूसरा आपको दिखाते हैं हम, ये माइक परचेज़ किया था हमने। क्योंकि आप लोगों को पता होगा माइक जो मैंने वीडियो अपलोड करता हूँ उसमें आसपास की आवाज़ आती है, तो इसलिए मैंने माइक परचेज़ किया ताकि आपको इर्द गिर्द की जो आवाज़ है वो ना आए।
सिर्फ मेरी आवाज़ आप सुने। तो इसको करते हैं ऑन और फिर दिखाते हैं आपको इसकी साउंड कैसी आवाज़ में कुछ तब्दीली आई है कि नहीं। तो इसमें ये चीज़ें हैं, एक ये मोबाइल को लगने वाला होल्डर, ये माइक हो गया, उसके बाद ये एप्पल के लिए हो गई, और इसमें देखते हैं चार्जिंग केबल। तो दोस्तों ये रही चार्जिंग केबल। तो क्या आपको कुछ डिफरेंट नज़र आया दोस्तों? माइक लगा ली हमने, थोड़ी सी आवाज़ बेहतर हुई होगी। तो अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया यार, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। आप वीडियो देख लेते हो ना, वीडियो पर लाइक करते हो ना कमेंट करते हो, सिर्फ वीडियो देख लेते हो। मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो। 5 वक्त की नमाज़ लाजमी पढ़ा कर दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।